ये ऑन किधर होता है? जैसे कि ये ऑन करेंगे, अभी 2 बार दबाएंगे, हाँ 2 बार दबा देंगे तो ऑन हो जाएगा गाइस, देख लो गाइस। तो गाइस अभी ये नदीम भाई अभी एजाज भाई के गाड़ी में रिमोट सिस्टम लगाएंगे। इधर रिमोट पड़ा हुआ है, तो अभी आपको सेट करते हैं, कैसे करता है दिखाते हैं आपको। तो मिलते हैं आगे। तो अभी इधर पूरा खुल चुका है, GPS का इधर पूरा सामान लगा रहा है गाइस। तो आपको सिनेमैटिक शॉट्स में दिखाते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the highways. And on we'll go. गाइस अभी देखो पूरा सीट उट खुल चुका है, और अभी पूरा साइलेंस बजेगा गाइस। बजा रहे हो भाई? हाँ देखो गाइस, साउंड सुनो आप गाइस। और कुछ बाकी है क्या भाई इसमें? स्टार्ट भी होगा गाइस रिमोट से। देखो गाइस स्टार्ट हो गया, आगे लाइट भी जल रहा है गाइस, देख लो। तो आपको भी अगर रिमोट का सेटिंग कराना है तो भाई के पास आ जाओ। इधर देख लो गाइस, बिना चाबी का देख सकते हैं। इधर बिना चाबी का स्टार्ट है गाइस। बंद करके दिखा, इधर बंद करके फिर से आपको दिखाता है गाइस। देखो बंद हो गया गाइस। अभी देखो गाइस इधर से सीधा इधर चालू हो गया गाइस। अगर आपको भी ऐसा लगवाना है तो नदीम भाई के गैरेज पे आइए, यहाँ पे नंबर दिखा रहे हैं, कांटेक्ट करके आइए, यहाँ पे कांटेक्ट कीजिए। इधर यहाँ पे पूरा लगा हुआ है साइलेंस वहाँ पे लगा हुआ है जो बजता है गाइस।
बहुत ही ज़्यादा लाउड है गाइस। तो मिलते हैं आगू पीछे गाइस। अभी गाड़ी पूरा रेडी हो चुका है, नदीम भाई ने इधर लगाया। तो इधर देखो गाइस, इधर देखो गाइस, ये ऑन किधर होता है? जैसे कि ये ऑन करेंगे, अभी 2 बार दबाएंगे, प्रेस हाँ, करेंगे। 2 बार दबा देंगे तो ऑन हो जाएगा गाइस। देख लो गाइस, ये 2 बार दबाने से ऑन हो जाएगा, प्लस ये करने से बंद हो जाएगा। तो देख लिए गाइस, इनसे कांटेक्ट कीजिएगा, आपको भी अगर रिमोट लगवाना है। मिलेंगे आगे।